सहरसा में काजल कुमारी के साथ जा रहे हैं पार्टी करने। पार्टी देख कौन रहा मुसना दोस्तों, सुबह में मुसना को दिखाए, शाम में मुसना पार्टी इधर। भाई कौन ची का पार्टी है रे भाई? पता नहीं भाई, हम तो पूरा ढीप ढाप होके आए हैं दोस्तों। हम अपने देखिए ना भाई, ऐसा ना हो भाई। वो सारा रेस्टोरेंट के बदला जाके ढाबा पे बैठा दे। ऐसा तो नहीं टिंकू सुपारी खिला के बोलेगा वाह वेरी डेंजरस। मुसने है क्या रे? हाँ मुसने है दोस्तों, मुसना वहाँ उजरा शर्ट पहन के लगता है, चमक रहा है मुसना है, लग रहा है धमकी जरा। देखिए दोस्तों मुसना कितना एकदम तैयार हो गया। भाई कहाँ चलना, बैठो ना। कहाँ होटल बा हम चंपारण नहीं बोलते बा, मेरा तुम्हारा चंपारण कहाँ बिनो समा कौन है? बिनो बा तुमने बाप का नाम ले लिया क्या? हेलो ज्यादा है कौन है बा बिनो समा? हाँ अच्छा उधर जाना है रे बा। बस हम ए बा तुम टंकी पे वहाँ पे खिला गाड़ी लगा। कौन सी लेगा? अरे वहाँ टंकी पे जो खिलाता है चल। कब सिर्फ का बात कर रहा है रे बाबा? अरे टंकी में वहाँ वसी खिलाता है। सही बा एर बा उतना टका के चलो ना कुछ खा लेंगे भाई। अरे बा कुछ खा लेंगे भाई प्लीज रे। फाइल पीने के लिए इतना तैयार हो गया था। सही में लड़ा, पहले बोलता था भाई हम बमचम मांग लेते किसी का। सही में भाई बिना ड्रिल से काम नहीं चलेगा। अरे दोस्त मेरा बाप हमको कहा थी खांसी वाला दवाई दिया, वही तुमको दे देंगे लौटला। अरे मेरा बाप दिया है खांसी वाला दवाई, हमको वही दे देंगे, इसको लौटे का तुम ही ना बोला। बा इतना सेंट मार के आए हैं तुमको बोला चलो बा हमको उतार दो, तुम दोनों का तो भांजो होगा, हम तो कुछ कर भी नहीं पाए। हम ही को उतार दो, पीछे बैठने मजा आता। इसमें नहीं मजा आता होगा बा, बुला देते हैं उसमें और मजा आता होगा। बा इसका पीछे हम बैठ जाइए चाम टूट जाएगा दोस्तों हमको संगति बदलने का बहुत ज़्यादा जरूरी है। बताइए लोग कहाँ चल गया हमको उतार के? हम उतर के गाइज, हम मासूम ना है, बहुत समस्या। स्टेशन पे चल जाए, स्टेशन के बगले में है बा। टोल नहीं खाता है का है? अरे लिक्विड भी ले लिया, कुछ सब्सटेंशियल फूड भी ले लो बारे, नहीं सही रहेगा बा। सिर्फ लिक्विड से पेट भरेगा हमको, लेकिन तुम लोग बच्चा जैसे छोड़ देता है, कहीं बोलता है रुको 5 मिनट आते, बढ़िया काम करता है बा। अरे दोस्त हगीज पहन के साथ में घूमेगा तो यही ना होगा भाई। जो आगीज नहीं पहनते हैं दोस्त, स्टेप सॉरी तुमको तो एस होगा एस दोस्तों। लेकिन सहरसा में एगो बात मानना पड़ेगा, बिहार में घर भले खपरा कहो, लेकिन ब्रेकर सब एकदम 4 मंजिला ढाल के रखा है। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। अमन भाई हंसो न रे, नहीं हंसेगा भाई? हंस दो मेरे जोक पे, नहीं तो पाद के उड़ा देंगे। अभिषेक तुम्हारे पास भी हथियार है भाई पदौरा तो तुम दोनों भाई। दोस्तों हम तो इन लोग वाला बात नहीं लिए, तो हर जाना में हमको अमन यही खिला रहा है बा। हम गुड बॉय भाई, छोड़ दो रे भाई इसको छोड़ दिए तो हर जाना में ही मांग रहा है। हमको काहे नहीं दिया? रूस गया था अभी। हाँ लौट गया बच्चा का लौटा रोड में, उसमें से करने लगा स्टिंग के चक्कर में। अमन रोल खिलाया तो ई रिक्शा का बात कामों करवा लिया। नहीं रे भाई देखिए कितना सामान था। मच्छरदानी है, ले लिया, मछ मार के दे देंगे। भाई चेक कर लो एक बार, कुछ लिया ना अभिषेक? काजू रख दिया है इसका, 2-4 वहाँ पे ले जाएंगे, खोल के बोलेंगे खाओ। इसको पता नहीं चलेगा। दोस्तों आज भाभी की दुकान पे चाय पीने की, दूसरी भाभी, वो भाभी नहीं, ढेरी भाभी का दुकान है दोस्तों। आज भाभी की दुकान का एनिवर्सरी है। भाभी गिफ्ट दीजिए ना, एनिवर्सरी है भाई। खाएगा मिठाई खाएगा? सही भाभी, हाँ भाई दे दीजिए भाभी। भाभी की दुकान खाएगा ना भाई? खाइएगा भैया, भाभी की दुकान का थी है। मम्मी का भी भेज पागल भाई एक मोटिव चलेगा क्या बात? पागल बोलेगी भाई कोई एक देख रहे दोस्तों, इतना तो तुमने खरीदा। काजू किशमिश गायब कर दिया। कैसा क्यों दोस्त है? सामान लेने भेजी, किसने गायब कर हम दिया? अभिषेक का मुंह देख के ले लिए, बहुत साल से नहीं खाया। हम खिला देंगे। नशा पानी करता है तो कम से कम वो सब तो खिलाएगा जो हेल्थ वेल्थ बढ़े। हम लोग वो सब नहीं करते हैं। कैसा दोस्त है बताओ? किशमिश तुरा लेके भाग गया, काजू किशमिश पागल है। अरे किशमिश तो तूने जेबीए में न रहता भाई, काजू इसीलिए ले लिए। अरे क्या करे दोस्तों, लो भा तुम भी का याद रखे। अब बताओ इसको लेके कैसे जाएगा? भाई भाभी चाय में काजू डालिएगा, डाल दीजिए ठीक रहेगा।